दोस्तों इंडिकेटर कैसे दे दोस्तों गाड़ी में। दोस्तों ये नीचे करो, इसको नीचे करो, ये हरा कलर का लाइट चले मतलब दाहिने का सिग्नल। अब दोस्तों ये बीच में ऊपर करो, बंद हो गया। ऊपर करो दोस्तों बायां का सिग्नल। दोस्तों ये देखो हरा कलर का दोस्तों बायां का सिग्नल। और दोस्तों एक बार नीचे कर दो दोस्तों, बंद हो गया। नीचे करोगे तो दोस्तों ये आपका दाहिने का सिग्नल हो गया। इसको ऊपर करो एक बार, बंद। और इसको एक बार ऊपर करो दोस्तों, ये बाएं का सिग्नल। बीच में आपका दोस्तों ये बंद हो गया। दोस्तों ऐसे आपको इंडिकेटर देने हैं दोस्तों। थैंक यू दोस्तों, हैव ए नाइस डे दोस्तों। लाइक सब्सक्राइब करिए दोस्तों चैनल को।